बीबीसी ने गुजरात में की जा रही बुलडोजर कार्रवाई पर एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक गुजरात के द्वारका शहर से 35 किलोमीटर दूर बेट द्वारका में गुज़िश्ता 8 दिनों से मकानों और मजहबी मकामात पर बुलडोजर चल रहा है। सरकार का कहना है कि कार्रवाई के तहत बेट द्वारका में इन घरों और इबादतगाहों को निशाना बनाया जा रहा है जो कानूनी नहीं है। वहीं बेट द्वारका के मकामी लोगों का कहना है कि वो सालों से यहाँ रह रहे थे। घर छिन जाने के बाद अब उनके पास कोई ठिकाना नहीं बचा। खबर है कि यहाँ मौजूद 300 घरों और मुक़द्दस मकामात को तोड़ दिया गया। ये तमाम खास तौर पर अक़लियती तबके के माहीगीरों के मकानात थे। बालापर के पास ही 20 हिंदू खानदानों के घरों को भी तोड़ दिया गया है। वहीं 16 जनवरी तक यहाँ कई मजहबी मकामात को भी तोड़ दिए जाने की खबर है।